हेलो दोस्तों, सामुंडा इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका बहुत बहुत स्वागत है। हमारे पास यहाँ पे ये सैमसंग का 32 इंच का एलसीडी टीवी रिपेयर होने के लिए आया है। तो उसमें साउंड का प्रॉब्लम है, तो इसमें साउंड नहीं आ रहा है। तो अभी यहाँ पे आपको ये यहाँ पे दिखाता हूँ। लगा के यहाँ पे देखिए, ये ऑडियो वीडियो और यहाँ पे ऑडियो दोनों यहाँ पे देखिए, ये लगा लिया। अभी यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे आपके सामने। तो दोस्तों, इसे हम खोलते हैं और स्टेप बाय स्टेप इसे हम रिपेयर करते हैं। तो अभी दोस्तों यहाँ स्क्रू हटा लिया है और अभी देखिए, इसे साइड में मैं यहाँ पे रख देता हूँ। और अभी दोस्तों हमें यहाँ पे थोड़ा सा इसे मैं इस तरफ कर लेता हूँ और यहाँ पे ये हमें यहाँ पे एसी वायर को लगाना पड़ेगा। तो देखिए, ये लगा लिया। तो पहले तो हमें यहाँ पे स्पीकर चेक करना पड़ेगा। तो अभी दोस्तों यहाँ पे स्पीकर पहले चेक करता हूँ, उसके बाद में आगे स्टेप बाय स्टेप यहाँ पे देखेंगे। तो स्पीकर ये सही दिखा रहा है और ये स्पीकर चेक कर लेता हूँ यहाँ पे। तो दोनों स्पीकर दोस्तों सही है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे फिर से ऑन कर देता हूँ और ऑन करके पहले हम यहाँ पे आईसी का वोल्टेज चेक करेंगे। तो ग्राउंड और यहाँ पे हमारा 12 वोल्ट से 13 वोल्ट आएगा दोस्तों, साउंड आईसी के वीसीसी। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे ये वोल्ट तो हमें ओके प्रेजेंट देखने को मिल रहा है। तो अभी दोस्तों यहाँ पे हमें आउट में 5 से 6 वोल्ट मिलना चाहिए। तो अभी यहाँ पे देखता हूँ। तो यहाँ पे आईसी है ना, वो वोल्टेज आउट नहीं हो रहा है इसमें। तो देखता हूँ। तो पहले दोस्तों मैं इसका डेटा शीट निकाल के देखता हूँ, उसके बाद में यहाँ पे जो मैं काम करता हूँ वो ओरिजिनली जब बनता है तब ओरिजिनली बनाते हैं। जो मॉड्यूल साउंड वाला मॉड्यूल आता है वो तो मैं तुरंत इसमें बिठा दूंगा। लेकिन आप एक थोड़ा छोटा छोटा प्रॉब्लम होता है, उसे हम बड़ा बना देते हैं। तो अभी हमें इसे स्टेप बाय स्टेप जो इसका डेटा शीट है वो निकालेंगे। उसके बाद हम यहाँ पे देखेंगे कि भाई इसमें आईसी वगैरह खराब है या कोई वोल्टेज मिसिंग होने से भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। तो उसका यहाँ पे पहले तो शॉर्टिंग चेक करना पड़ेगा। पहले शॉर्टिंग देख लेते हैं आसपास में कोई शॉर्टिंग वगैरह है या नहीं। तो हमें फिलहाल शॉर्टिंग तो कहीं नहीं मिल रहा है। तो यहाँ पे देखिए, ये तो दोस्तों जो शॉर्टिंग दिखा रहा है ना, स्पीकर का कनेक्शन का शॉर्टिंग दिखा रहा है। तो ये हटा दूंगा तो ये शॉर्टिंग चला जाएगा। तो अभी हटा के दिखाता हूँ यहाँ पे। तो कहीं पे भी शॉर्टिंग नहीं है दोस्तों, और आईसी भी हीट नहीं हो रहा है। मुझे लग रहा है आईसी तो सही है, लेकिन जो जो सीआरटी टीवी आता था उसमें जो ट्रांजिस्टर म्यूट का आता है, उस तरह से इसमें भी कुछ वोल्टेज वगैरह दिया होगा। तो पहले मैं इसकी डेटा शीट निकालता हूँ, उसके हिसाब से हम चलेंगे दोस्तों। तो अभी दोस्तों डेटा शीट के हिसाब से मैंने यहाँ पे देखा इसका आईसी का। पहले आपको यहाँ पे नंबर दिखा देता हूँ। तो कभी भी आपके पास ऐसा प्रॉब्लम आए साउंड का, तो आप इसमें सॉल्व कर सकते हो। तो दोस्तों यहाँ पे आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमें 3.3 वोल्ट यहाँ पे मिलना चाहिए, तब हमारा एक्टिवेट आईसी होगा।
तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैंने ऑन कर दिया है, तो यहाँ पे 3.3 वोल्ट आना चाहिए इस पॉइंट पे। तो यहाँ पे आप देख सकते हो, आपको अच्छी तरीके से यहाँ पे दिखे ना, ये यहाँ पे तो देखिए कोई वोल्टेज नहीं है। तो अभी हमें 3.3 वोल्ट कहीं से ढूंढना है, तो यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे 1.8 वोल्ट है, और यहाँ पे देखता हूँ, और ये रेगुलेटर पे देखता हूँ, तो देखिए यहाँ पे 3.3 वोल्ट है। तो यहाँ पे क्या करना है, पहले अभी यहाँ पे आपको दिखा दूँ, यहाँ पे तो कोई वोल्टेज नहीं बन रहा है। फिर देखेंगे ये जंपर यहाँ से यहाँ पे लगाता हूँ पहले। तो अभी दोस्तों यहाँ पे मैं सोल्डरिंग कर देता हूँ। तो अभी दोस्तों यहाँ पे पहले चेक कर लेते हैं, ये पीएफ के साथ यहाँ पे ये शॉर्टिंग यहाँ पे दिखाना चाहिए। तो यहाँ पे जंपर लगाएंगे, देखिए यहाँ पे। तो यहाँ पे इस पीएफ पे यहाँ पे सोल्डरिंग करता हूँ। तो ये देखिए अभी जंपर लगा दिया है। अभी यहाँ पे पहले तो देखता हूँ यहाँ पे हमें आउटपुट में क्या वोल्टेज देखने को मिलता है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे देख लेता हूँ, कोई यहाँ पे शॉर्ट ट्रैक ना हो जाए। और देखिए ऑन कर देता हूँ, ये मैंने ऑन कर दिया है। तो अभी यहाँ पे देखते हैं। तो अभी यहाँ पे चेक किया मैंने, तो यहाँ पे देखिए ये वोल्टेज यहाँ पे बन चुका है, 6 वोल्ट निकल रहा है। और यहाँ पे 3.3 वोल्ट पॉइंट पे देख लेता हूँ, देख सकते हो। और अभी यहाँ पे डायरेक्ट ये लगा के देखता हूँ कि साउंड आता है या नहीं। तो अभी पहले मुझे ऑडियो वीडियो केबल लगाना पड़ेगा। तो यहाँ पे लगाता हूँ, ये देखिए यहाँ पे। तो अभी साउंड आ चुका है, और अभी कॉपीराइट आ जाएगा, इसलिए पहले तो इसे मैं यहाँ पे दूसरा चैनल लगाता हूँ। तो आपके सामने यहाँ पे आप देख सकते हो ये सेट हमारा एक जंपर से यहाँ पे सेट हमारा ओके हो चुका है दोस्तों। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब जरूर करना। थैंक यू दोस्तों वीडियो देखने के लिए।